तो गांव में भी हल्की बारिश के साथ ठंडा का मौसम आ चुका है, जिसमें अब स्वेटर पहनना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए, अभी तो हम स्वेटर लिए नहीं है, क्योंकि जब तक मोहल्ले में कोई निकालेगा नहीं तब तक मैं निकालूंगा नहीं। अब मुझे जाना है गांव में दुकान सरफ लाने के लिए। गाइस, बारिश हो रहा, हम लोग गए थे सरफ लाने। आज है जुमे का दिन, तो कपड़ा धोना पड़ेगा ना, इसलिए सरफ लाने के लिए गए थे। कपड़ा धुलाएगा, आज जुमे का दिन है और बारिश हो रहा है हर तरफ। गमछा ओढ़ कर गए थे, देखिए सब तरफ बारिश हो रहा है, एकदम पूरा मोहल्ला भीगा पड़ा, सब छाता में है। तो बारिश में जा रहे हैं अब घर।